हेलो गाइस, ये जो आप देख रहे हैं ये मेरा चैनल है। फर्स्ट डे इसके 0 सब्सक्राइबर्स थे, कोई व्यू नहीं था। अब इसके 5 सब्सक्राइबर हो चुके हैं और 2 आवर्स का व्यू हो चुके हैं, वॉच टाइम हो चुका है। और अब क्रैच किया गया है 995 सब्सक्राइबर रह चुके हैं और 3998 मेरे वॉच आवर्स रह चुके हैं और वो भी मैं जल्दी से जल्दी कंप्लीट करूँगा। आई विल।